एक तो हैं जो दायमी नज़ले की मरीजा हैं वो कहती हैं कि बहुत मुश्किल में उबला हूँ कई साल से नज़ला पीछा नहीं छोड़ता उसके लिए एक दवा मैंने एक दफ़ा पहले भी बयान की थी आगाज़ उससे होना चाहिए वो है इन्फ्लुनजिनम और बेसिलिनम इन्फ्लूजिनम इन्होंने तैयार की है इन्फ्लुनज़ा के बहुत से मादों से क्योंकि इन्फ्लुन्ज़ा के जो वायरस कहते हैं जिसको वो इतनी शक्लें बदलता है और उसके असरत इतनी जल्दी जल्दी तब्दील होते हैं कि उसकी कोई ऐसी मौसर दवा ये बना ही नहीं सके कि जिससे हम कॉमन कोल्ड यानी आम नज़ले का इलाज कर सकें और उसे यकीनी बनाया जा सके मगर इन्होंने बहुत सारे ऐसे मरीज़ जिनको मुख्तल वक्तों में मुख्तलि मिजाजों का इन्फ्लुज़ा हुआ उनका जहर इकट्ठा कर करके तो एक मलबूबा बना लिया और उससे फिर दवा तैयार की उसका नाम इन्फ्लुजिनम लिखा रखा है वो असल तो बिल्कुल मिट चुकी है इसलिए वह न करें कि किसी का गंद आपकी ज़ुबान पे जा रहा है उसका कोई निशान भी बाकी नहीं रहा क्योंकि 30 ताकत से पहले निशान मिट चुके होते हैं हम 200 में देते हैं और 200 का मतलब यह है कि समंदर के एक किनारे से एक कतरा बलगम का डालें और उसके बाद इंतज़ार करें कि लहरें बराबर कर दें सबको फिर जापान से जाकर एक घूंट उठा लें और कहें ये वो दवा है अमला यही बात बनती है मगर चूँकि एक निज़ाम के ताबे इसको कंट्रोल करके किया जा रहा है इसलिए उसके बीच में घुल मिल जाने की कतियत हो जाती है यकीनी है समंद्र समंदर में तो यकीनी नहीं ना कि वो वहरें उस कतरे को सारे समंदर पर फैला दें लेकिन जिस तरह हमें गति बनाई जाती है उसमें उसके असर के हर दूसरी पोटेंसी में जुज्वे बदन जाने बन जाने का यकीन हो जाता है उसके महलूल के हर ज़रहे पर कोई ना कोई उसका असर पहुंच जाता है तो 200 ताकत में अगर इन्फ्लुजम ली जाए और बेसिलिनम जो सिल के मादे से बनाई जाती है उसके साथ मिलाकर इसको चार दिन रोज़ाना एक ही खुराक खाएं। ये मेरा तजर्बा है बेसिलिनम से मैंने इसलिए मिलाता हूँ कि अमूमन नज़लाती मरीज़ों के लिए के अंदर कुछ सिल का मादा पाया जाता है सिल का मादा से मुराद ये नहीं है कि उनके अंदर सिल के जरासीम बाकायदा ज़िंदा हालत में मौजूद हैं बल्कि अगर किसी ख़ानदान में आबाजाद में भी सिल पाई जाए तो नसन बाद नसन सिल से पैदा होने वाली कमज़ोरियाँ बाकी रह जाती हैं जिनका इस पर लंग्स पर और जो म्यूकस मेब्रेंस हैं इस हिस्से की नाक मुंह वग़ैरह गला इन पर असर होता है और इसके अंदर कुछ कमज़ोरियाँ पैदा हो जाती हैं तो बेसिलिनम और इन्फ़्लुंजिलम ये चार दिन रोज़ाना एक खुराक खाएँ हर नज़ले के मौसम से पहले खाएँ तो अल्लाह के फजल से उसके खिलाफ दफा पैदा हो जाता है लेकिन कुछ अरस के बाद बाज़त उठानी भी पड़ती है जब इलामतें दोबारा आने पर जोर लगाएँ और जब मैं कादियान गया था पिछले दो साल पहले उस वक्त ये दवा मैंने इस्तेमाल नहीं की थी और वहाँ मुझे हमला हो गया इन्फ्लुन्ज़ा का मामूली लेकिन मामूली इस लिहाज से था कि खुदा के फल से नमाज नहीं मेरी छुट्टी बाज़मात लेकिन तकलीफ उसने काफ़ी पहुँचाई और आवाज़ बहुत बदल गई थी तो उसके बाद फिर मैंने सोच कर ये दवा इस्तेमाल करके देखी है अल्लाह के फल से इस साल मुझे कोई हमला नहीं हुआ और कोशिश होती भी थी हम ले की लेकिन बच जाता था, था खुदा के फैल से इसलिए मैंने ऐलान आम किया था और बहुत से खतूत मुझे मिले हैं कि उनको फ़ायदा पहुँचा है